लगता है आसपास कहीं शादी हो रही है। पटाखों की आवाज यहाँ तक आई है। तबाही। जी बड़े आका। तबाही, मुझे बॉम्ब मिल गया है। कितने बजे फटेगा ये? आका ये 3:45 पे फट जाएगा। 3:45, ठीक है। 3:45 कितने बजे बजते हैं तबाही? आका जब बड़ी वाली सुई 9 पे आ जाती है और छोटी वाली सुई 3 पर आ जाती है तो 3:45 हो जाते हैं। ये 9 क्या होता? 9 गुड़मुड़ जैसा होता है। और ये 3? 3 गांठ जैसा। हाँ, मिल गया। अभी तो बहुत टाइम है यार।